ये है भाई यामाहा की MT-15 और ये 2025 का बिल्कुल नया वाला मॉडल है। क्या कुछ मिलेगा चलिए देखते हैं। इस बाइक में आपको मिलेगा भाई डुअल चैनल ABS USD सस्पेंशन और फ्रंट का लुक इसका काफी ज्यादा रोबोटिक डिजाइन में दिया गया है। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको देखने को मिलेगा जिसमें ट्रैक्शन कंट्रोल की लाइट और ABS की लाइट आपको देखने को मिल जाएगी। बाइक में आपको लिक्विड कूल इंजन मिलेगा, 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन गियर बॉक्स मिलेंगे, 18.4 PS की पावर और 14.6 Nm का टॉर्क प्रोवाइड करता है। बाइक की जो सीट हाइट है वो 810 mm की है और फ्यूल टैंक 10 लीटर की है। माइलेज इसकी लगभग 50 kmpl के आसपास की है। 173 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा। साउंड कुछ ऐसा है। इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है दिल्ली में 1,74,000 है। ऑन रोड मिलेगी 2,03,000 रुपए के आसपास।